ओ भाई ना ना, छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, ऊपर चला जाएगा। भाई इतनी तगड़ी आंधी नहीं देखी मैंने आज तक। इतनी तगड़ी आंधी नहीं देखी मैंने आज तक। गरीब आदमी का क्या होगा ऐसे में, जो झोपड़ी में रह रहा है बेचारा। ये क्या उड़ के आ रहा है, देख रहा है? लकड़ी वकड़ी उड़ के आ रही है ऊपर, ये देख। अगर बारिश नहीं हुई तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, पॉल्यूशन हो जाएगा। तेज पड़ेगी तो भी हवा जल्दी चला जाएगी, हो गई, कम हो गई।